अस्सलाम वालेकुम। आज हाफ़िज़ पकवान एंड कैटरिंग नज़र के ज़ेर एहतमाम रबीउल अव्वल के मुबारक महीना में अल्हम्दुलिल्लाह ये 4 देगें बनाई हैं जी। और अब हम ये इंशाल्लाह इन 4 देगों का आर्डर अपनी पार्टी को भेजेंगे। अभी एक देग हमारी इधर देखें दम पर है। ठीक 4 से 5 मिनट बाद इस पर हम दम को ले लेंगे, उसके बाद हम इसको भेज देंगे इंशाल्लाह। ये देखें चावलों की कंडीशन माशाल्लाह, देखें माशाल्लाह चावलों का।